साइंस की कुछ वायरल ट्रिक्स जिनको आज मैं रियल लाइफ में ट्राई करने वाला हूँ। गाइस आज मैं सुबह सुबह यूट्यूब पर वीडियो देख रहा था, तभी मेरे सामने एक वीडियो आता है जिसमें दिखाया जाता है कि आप कागज से एक नाव बना सकते हैं और उस नाव के पिछवाड़े पे अगर आप कोलगेट लगाएंगे तो वो नाव अपने आप पानी में चलने लगेगी। तो गाइस फिर क्या था, मैंने सोचा मैं भी इसको ट्राई करता हूँ और फिर मैं जाकर नाव बनाने की सारी सामग्री को ले आया और फिर मैंने कागज को काट कर नाव बनाना स्टार्ट कर दिया। जब तक मैं इस नाव को बना रहा हूँ तब तक आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना और कमेंट में बताना आप चाय पीते हो या कॉफी। तो गाइस फाइनली मैंने इस नाव को बना लिया है। नाव को बनाने के बाद मैंने इसके पीछे कोलगेट भी लगा दिया। तो गाइस जब बारी है इसको टेस्ट करने की, ये ट्रिक रियल है या फेक चलिए जानते हैं। तो गाइस मैं इसको चेक करने के लिए पानी के पास आ गया। तो गाइस चलिए अब इसको पानी में डालते हैं। तो गाइस मैंने इसको पानी में डाल दिया और पानी में डालते ही एकदम भागने लगा जैसे कि इसके पीछे आग लग गई हो। इसका मतलब ये ट्रिक एकदम रियल और जेन्युइन है। तो गाइस आप वीडियो को लाइक करना मत भूलना।